यह एक डरावना तथ्य नहीं, बल्कि वैज्ञानिकों द्वारा की गई एक असली खोज है। 1960 के दशक में अमेरिकी वैज्ञानिकों ने समुद्र की गहराइयों में एक रहस्यमयी आवाज़ रिकॉर्ड की। यह आवाज़ इतनी ज़्यादा तेज़ थी कि इसे हज़ारों किलोमीटर दूर तक सुना गया। इस आवाज़ को नाम दिया गया द ब्लूप। वैज्ञानिकों ने पुष्टि की कि यह आवाज़ किसी पनडुब्बी, भूकंप या मशीन से नहीं थी। शुरुआत में वैज्ञानिकों को शक हुआ कि यह किसी अज्ञात समुद्री जीव की आवाज़ हो सकती है। बाद में नासा और नोआ ने इस घटना की जांच की। आज वैज्ञानिक मानते हैं कि यह आवाज़ विशाल बर्फीले ग्लेशियर के टूटने से आई थी। लेकिन सच्चाई यह है, आज भी यह रिकॉर्ड की गई सबसे डरावनी और रहस्यमयी आवाज़ों में से एक मानी जाती है।